हेलो गाइस, आज हम सीखेंगे कि हम अपने ओल्ड लैपटॉप की स्पीड बढ़ाने के लिए उसमें एसएसडी कैसे लगाते हैं। ये हमारा एचपी का लैपटॉप है और हमें मार्केट से ये एसएसडी ड्राइव लेनी होगी। एसएसडी ड्राइव 128 GB, 256 GB, 512 GB या 1 TB की मार्केट पे अवेलेबल है। आप अपने अकॉर्डिंग परचेज कर सकते हैं और उसके बाद आपको जो एसएसडी आपको लगानी है, आपका ओएस 128 GB में भी इंस्टॉल हो जाएगा, 256 GB में भी हो जाएगा और 512 GB में भी हो जाएगा। तो आपको जो लगानी है वो मार्केट से परचेज कर सकते हैं। और लैपटॉप को ओपन करने के लिए हमें एक टूल चाहिए। अब हम टूल किट की मदद से लैपटॉप के पेज को ओपन करेंगे। पेज को ओपन करने से पहले हम बैटरी को लैपटॉप से डिस्कनेक्ट करेंगे ताकि पेज ओपन करते समय कोई शार्टिंग ना हो। तो बैटरी को हम इस तरीके से निकाल देंगे। उसके बाद हम सारे पेज को एक एक करके ओपन करेंगे। इस तरीके से हम इस बॉक्स को निकाल देंगे। और अब हमें यहाँ पे हार्ड ड्राइव दिख रही है। हार्ड ड्राइव की जगह हम एसएसडी को इंसर्ट करेंगे। अब हम हार्ड ड्राइव को निकालने के लिए यहाँ से इस वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे मदरबोर्ड से। लैपटॉप की मदरबोर्ड से इस वायर को निकालेंगे। उसके बाद यहाँ से इस ड्राइव को निकाल लेंगे। निकालने के बाद इस वायर को हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं हार्ड ड्राइव से। देन यहाँ पे हमें 4 पेज हार्ड ड्राइव में शो हो रही हैं। बारी बारी हम इनको ओपन करेंगे पेज को अपने टूल किट की मदद से। इस प्रकार से। और अब ये हमने चारों पेज ओपन कर लिया है। पेज ओपन कर लिया है दोनों साइड से। अब इस हार्ड ड्राइव को हम रख देते हैं। अब इस एसएसडी को हम खोलेंगे। और यहाँ पे हम इसको सेट करेंगे। इस तरीके से। और फिर से हम दोबारा यह पेच इसमें कस देंगे। हमने ये चारों पेच कस दिया है। उसके बाद हम ये हार्ड ड्राइव कनेक्टर इसमें लगाएंगे। इस प्रकार से इंसर्ट करेंगे। देन इस हार्ड डिस्क को हम यहाँ पे सेट करेंगे लैपटॉप में। अच्छे से सेट करने के बाद हम जो ये कनेक्टर है जो हमने मदरबोर्ड से निकाला था उसको मदरबोर्ड में अटैच कर देंगे अच्छे से देखकर। इसमें इस कनेक्टर में घाट बने होते हैं। आप अगर सही से नहीं अटैच करेंगे तो आपके घाट खराब हो जाएंगे, जिससे कि ये कनेक्टर काम नहीं करेगा। तो इसको सही से आप चेक करके ही अटैच करेंगे। इस प्रकार से हमारा कनेक्टर लगाने के बाद हम पैनल को फिर से
अच्छे से कस देंगे।